आज मेरा छोटा भाई स्कूल से सीधा आकर दादी से अपने टीचर्स की शिकायत करने लगा। दादी ने पूछा सही से बताओ हुआ क्या, किसी ने तुमसे कुछ कहा तो नहीं? तो मैंने बोला क्या दादी आप भी हमेशा इसकी साइड लेती रहती हो, ये भी कम शैतान नहीं है। तभी भाई बताने लगता है आज मेरी टीचर ने मुझसे पूछा कि बताओ ताजमहल कहाँ है, तो मैंने भी जवाब दे दिया ताजमहल आगरा में है। तो मैडम मुझसे बोलने लगी नहीं गलत जवाब, ताजमहल मुंबई में है। तो बताता है मेरे साथ मेरे दोस्तों ने भी बोला कि मैम ताजमहल तो आगरा में ही लेकिन मैम ने किसी की नहीं सुनी और यही कहती नहीं कि ताजमहल मुंबई में है। अब मैं भी सोचने लगी कि मैम ने ऐसा क्यों बोला। दादी बोलती हैं अरे उनको पता नहीं होगा, मैं जाऊंगी कल इसके स्कूल।